चाहते हो श्री राम जानकी के संग जाना तो, परंतु मेरे दूध को लजाना मत। सोना तो सुला के किंतु जाग जाना, पहले ही दोनों को खिलाए बिना तिनका भी खाना मत। माता पिता जानना सदैव सिय राघव को, भूल के भी पुत्र पुत्र मेरे कहलाना मत। दे देना भले ही पीठ, दे देना भले ही प्राण, लेकिन राजेश पीठ राम को दिखा के मुख मुझको दिखाना मत। ये सुमित्रा जी बोल रही अपने बेटे से कहा क्या हो। पर एक बात और है, राम